गाइस, क्या आप रिंगटोन से फोन को पहचान पाओगे? चलो देखते हैं। सबसे पहले इस रिंगटोन को सुनिए। तो अब गेस करके बताओ गाइस, ये कौन सा फोन है? यस गाइस, सिर्फ सैमसंग वाले लाइक करेंगे। चलो गाइस, आप इस वाली रिंगटोन को ध्यान से सुनिए। अब 2 सेकंड में गेस करो ये कौन सा फोन है। कांग्रेचुलेशन गाइस, जिसने एमआई फोन चूज किया सिर्फ उसने लाइक करेंगे। अब लास्ट एंड फाइनल रिंगटोन को सुनिए। तो अब कमेंट में बताओ गाइस, ये कौन सी वाला फोन का रिंगटोन है और किस किस के पास में है।